सिद्धू आज बना रहा है आलू चिप्स। सबसे पहले प्याज की कटिंग कर रहा है और फिर आलू काट के कढ़ाई के अंदर डाल देता है। चिप्स को अच्छे से फ्राई करके निकाल लेता है। फिर चलता है सिद्धू चिप्स की और तैयारी करने के लिए। तो फिर डालता है हरा धनिया और कटी हुई हरी मिर्च। फिर लेता है चिप्स के मजे। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।